गाइस आज इस बारिश के मौसम में मैं अपनी स्प्लेंडर पे अपने फ्रेंड को बैठा के जा रहा था पार्टी करने, लेकिन तभी अचानक से मुझे रास्ते के किनारे झाड़ियों में कुछ दिखाई दे जाता है। तो फिर दोस्तों जब मैं अपनी बाइक साइड लगा के वहाँ पे जाता हूँ तो मुझे इस जगह पे एक पुरानी और खटारा कार दिखाई पड़ती है। अब देखने से तो लग रहा था ये कार पूरी जल चुकी है, इसलिए मैं फटाफट अपना फोन निकालता हूँ और अपने ट्रक वाले दोस्त को बुला लेता हूँ। अब गाइस जैसे ही मेरा ट्रक वाला फ्रेंड आ जाता है मैं फटाफट से ये वाली कार उस पे लोड करता हूँ और इसको मैकेनिक शॉप पे लेके जाने लगता हूँ। एंड फाइनली थोड़ी देर तक ड्राइव करने के बाद हम पहुंच जाते हैं इस वाले मैकेनिक शॉप के पास। तो फिर ये मैकेनिक इस कार को सही तरीके से देखता है, इसको देख के बोलने लगता है कि इसमें काम ज्यादा और इसमें 1 महीने का टाइम लगेगा। तो चलो गाइस 1 महीने के बाद आते हैं। और राइट गाइस आज पूरे 1 महीने के बाद अपनी कार रेडी है। और पहले लाइक करके ये इमोजी कमेंट कर देना। रैप की चूड़ार लेसी बोला पे यो दुनिया नचारा छोरा जाट कर